गाइस आपका स्वागत है नए एक्सपेरिमेंट वीडियो में। तो गाइस एयर गन का एक्सपेरिमेंट करेंगे हम। ये देखिए गाइस, तो हम इस मटकी को मारेंगे। देखिए ये, तो गाइस ये छेद हो सकता है इस एयर गन के छर्रे से। तो गाइस अब मैं डालूंगा छर्रा। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी। मैं डाल चुका हूँ गाइस। ऐसी तो गाइस चलो। अब चाहे जिंदगी है। अरे यहाँ निशाना चुक गया गाइस, इसलिए एक चर्रा भी घूम गया, इसलिए आपको एक लाइक तो बनता ही है, तो एक लाइक करिए। तो गाइस इसका छर्रा तो साइड से निकल चुका है। तो गाइस हम इसको मारेंगे अंदर। तो आप चालू होगा। यार सर्रा भी चुक गया गाइस, इस सर्रे के लिए एक सब्सक्राइब तो करता ही बनता ही है, तो सब्सक्राइब करिए गाइस। तो गाइस एक और छर्रा डालते हैं। छर्रा अंदर ही देख रहा था, तो आप मारेंगे। हर चीज राज है, अब है जो है वो समा है, वो इधर कुछ तो रबा है। अब है जो तो गाइस ये समा है, इधर बैंड हो चुका है ये। हाँ ये बैंड हो चुका है। अब चाहे जिंदगी नहीं ये छेद है। ऐसी। हाँ इधर लगा तो इधर बैंड हो गया गाइस, ये देखिए ये कुछ अंदर। गाइस हमारा एक्सपेरिमेंट वीडियो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया है। तो आपको आई होप करता हूँ को आपको वीडियो अच्छे लगे।